अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आप सबका प्यारा अतीक रहमान अब्रो फ्रॉम मक्की मदनी होम्योपैथिक क्लिनिक एंड स्टोर अबरासीर हाला न्यू तेलका हाला डिस्ट्रिक्ट मटियारी। पीएम कंपनी का चेस्टी कप सिरप आपके पास लेकर आया हूं। इसकी रिजल्ट बहुत अच्छी है। हर किस्म की खांसी, रेशेज, सीने की जकड़न, गले की खराश, नज़ला, जुकाम और पुरानी खांसी से चंद दिनों में निजात पाएं। माशाल्लाह इसकी रिजल्ट बहुत अच्छी है। एक बार जरूर इस्तेमाल करें। हर कोई इस्तेमाल कर सकता है, बच्चा, बूढ़ा, जवान। 2 खाने के चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें, बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। हर किस्म की खांसी से निजात पाएं। नज़ला, ज़ुकाम, सीने की जकड़न, बलगम, गले का दर्द, गले की खराश, डस्ट एलर्जी से होने वाली खांसी से निजात पाएं। यह होम्योपैथिक की मेडिसिन है, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। बेफिक्र से इस्तेमाल करें, आप खुद इस्तेमाल करें और अपने बच्चों को पिलाएं। फ्रॉम मक्की मदनी होम्योपैथिक क्लिनिक एंड स्टोर अबरासीर हाला न्यू पर दस्तयाब है। हमारे पास ज़रूर आना, हमको बहुत खुशी होगी। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Like, comment, share and subscribe. Press the bell icon and never miss another update. Maki Madani Homeopathic Clinic and Store Abra Street Hala New.